खांसी दो तरीके की होती है, या तो अक्यूट या क्रॉनिक। अगर लेस देन 3 वीक्स की खांसी है तो वो अक्यूट है, मोर देन 8 वीक्स की खांसी है तो वो क्रॉनिक है। जब भी क्रॉनिक खांसी का मरीज आपके पास आता है, आपको मरीज का एक्सरे करवाना चाहिए। उसकी दो पॉसिबिलिटी होती है, या तो मरीज का एक्सरे एबनॉर्मल आ जाए या नॉर्मल आ जाए। अगर मरीज का एक्सरे नॉर्मल आता है तो कुछ ही इंपॉर्टेंट कॉज है जो आपको पता रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट कॉज होता है एज्मा। उसके अलावा आपको याद रखना है पोस्ट नेजल ड्रिप, GERD मतलब गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज, और एक इंपॉर्टेंट कॉज ड्रग्स। और ड्रग्स में भी कौन सी ड्रग? एस इनहिबिटर्स। ऐसे ही सिंपल और क्विक चीज जानने के लिए चैनल को फॉलो कर लो।